पीछे का कैमरा तो हेलो दोस्तों, कैमरा नहीं हुआ है। देखिए मैं पार्क में आई हूँ देखिए ना स्क्रीन का घूमने के लिए। मौसम बहुत अच्छा है, अपनी फ्रेंड्स के साथ आई हूँ। ये देखिए, नहीं पहले से ये इस टाइप का ही। बेटू आप भी मिलिए, ऐसे हाय कर लो, बोलिए। हाय कर। हाय। बहुत अच्छा मौसम है। मैंने सोचा आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करती हूँ। आप लोगों को ये जगह कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, बाय बाय।